Assalamu alaikum guys, I welcome you all to the first episode of first ever podcast of Tech Juice. It's called the Fatima Rizwan Show, and today we'll be talking about online earning and freelancing. And in order to discuss this, I have a great friend of mine with me, Usman Yunus. Usman Yunus has a very unusual background. He started his career as an industrial engineer, but after graduation, he interestingly switched to freelancing, and he started writing for Pakistan's first tech magazine, the Spider magazine. And after writing for Spider magazine, he switched into software engineering and started working as a quality assurance engineer. And most recently, he has been working with Abisoft, a leading software house in Lahore, as an agile project manager. So I believe owing to his unique experience, he'll be the best person to talk about freelancing and online earning. So without further ado, let's get started with today's episode. Okay, Usman, why don't we begin by introducing ourselves? Sure. So aajkal I'm working as a project manager in a software company called Abisoft. Lekin usse pehle I've had my fair share of earning online, freelancing, thoda bahut as a hobbyist writing bhi karta raha hun, or again that ended up giving me a good career as well in writing. Lekin ab usko kuch arse se maine pause kiya hua. But thank you for having me. I would love to give you some tips from my experience. Okay, so coming back to me, I work at Tech Juice. Since you are listening to this podcast, you might have already some idea that Tech Juice technology news, startup or consumer tech se related ek website hai, jiske upar hum news, gadget reviews aur interviews wagaira publish karte hain. Mera bhi freelancing ka kafi diverse experience raha hai. During my four more year at university, engineering school UT Lahore mein maine freelancing start kar di thi. Mere kuch international clients se aur maine graphic designing aur development se related, programming se related kafi projects kiye. Uske baad maine ek full time job ki hai as a software engineer. And then things changed in my life and I started Tech Juice. Changed how in the sense ke I was doing a full time job, but I was not really happy in the sense ke mujhe lag raha tha ki life mein kuch aur karna chahiye, कुछ और करने की ज़रूरत है और जॉब से मुझे वो वैल्यू नहीं मिल रही थी या वो वैल्यू मैं सिस्टम के अंदर ऐड नहीं कर पा रही थी जिससे मुझे एक्साइटमेंट होती. दैट वाज द रीज़न व्हाई आई गेस आई कैन समहाउ रिलेट, क्योंकि मेरी अपनी स्किल्स के अंदर थोड़ा सा टेक वाला एलिमेंट था. मेरा बैकग्राउंड टोटली डिफरेंट है कम्पेयर टू व्हाट आई एम डूइंग टुडे. मैंने इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग की हुई थी और मुझे नहीं पता था कि आई वुड समहाउ एंड अप इन द सॉफ्टवेयर फील्ड. लेकिन जो पैशन था टेक्नोलॉजी का, उससे आहिस्ता आहिस्ता मतलब स्टार्ट मैंने किया था राइटिंग से, और उसके बाद फिर आई जस्ट स्विच्ड माय करियर एंटायरली. तो आई गेस के आपका भी तकरीबन मतलब ऑल द टेक्नोलॉजी वाली आपकी स्टडीज़ वगैरह आपकी टेक्नोलॉजी की रह चुकी हैं, बट इट्स नाइस कि आपने इतनी स्किल्स को ऐसे फैशन में यूज़ किया. यू हैव मेड अ गुड बिजनेस आउट ऑफ इट. अच्छा, सिंस टुडे वी आर टॉकिंग अबाउट फ्रीलांसिंग, तो जब भी फ्रीलांसिंग की बात आती है तो लोगों को मिसकंसेप्शन हो जाती है फॉरेन के इफ़ यू आर अ कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट या अगर आपको प्रोग्रामिंग आती है तभी आप फ्रीलांसर हो सकते हैं. अब आपका बड़ा अनयूजुअल बैकग्राउंड है, यू हैव अ डिग्री इन इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग और फिर आपने फ्रीलांसिंग भी की है, और आपने फ्रीलांसिंग उस टाइम पे की है जब पाकिस्तान में फ्रीलांसिंग के ऊपर इतनी डिस्कशन नहीं हो रही थी. एंड यू वर अ राइटर फॉर द फर्स्ट tech magazine in Pakistan, that was by Dawn, it was called Spider magazine. So ye misconception, why do you think it's like that? Aur phir programming ke alawa aur kaun si skills hain ki agar ek bande ke paas wo skills hain to freelancing ho sakti hai? Bilkul valid point hai aapka ki aksar log freelancing ko associate karte hain with programming, ya acha sirf jo programmers hote hain ya designers hote hain ya jinko digital skills aati hain wo freelancing kar sakte hain. Back when I did, I don't know ki usko freelancing kaha jata tha us time pe ki nahi. Matlab mujhe bhi freelancing ka word kuch arse baad pata chala tha ki what I'm doing is earning online. Ghar baith ke main kaam kar raha hu, articles likh raha hu, and I'm getting paid for it. So it's called freelancing. Wow, mujhe bhi nahi pata tha is term ka. But essentially making use of your skills, jo kuch aapko aata hai, and you know, selling it online somehow is freelancing. मैं भी थोड़ी देर पहले सोच रहा था कि इवन अगर आप केक बनाते हैं और अगर आप ऑनलाइन अपने केक्स बेचना शुरू करते हैं, सो एसेंशियली यू आर फ्रीलांसिंग, राइट? सो फ्रीलांसिंग इज़ नॉट एसेंशियली यूजिंग योर डिजिटल स्किल्स, बल्कि आपकी कोई भी स्किल्स जिनको आप मार्केट कर सकते हैं.
अच्छा, इंटरेस्टिंगली मैं अपने लिसनर्स को बताती चलूँ कि हम लोग अभी एक रोड साइड जो है बर्गर हाउस में बैठे हुए हैं. द इट्स कॉल्ड हाउस ऑफ बर्गर्स. और मे बी प्रॉब्ली यू माइट बी लिसनिंग टू अ लॉट ऑफ स्ट्रीट नॉइज़. And because we are sitting on the roadside and we are sitting in nature, and maybe probably you'll be hearing the birds chirp and all that stuff as well. So I hope you will enjoy those sounds as we are enjoying. But maybe you can give us feedback. If you don't like it, we'll make sure to enter our recording studio next time. Aur aapke liye wahan se hum record kare. So coming back to the topic. So aap keh rahe hain ki koi bhi skill ho, hum online sell kar sakte hain. I guess so. Mm-hmm. I have seen people जो कि करते हैं, मतलब लाइक आई सेड, लोग केक्स बेच रहे हैं, लोग अपने हैंडीक्राफ्ट्स ऑनलाइन सेल कर रहे हैं. ऑनलाइन आप इतनी बड़ी ऑडियंस को रीच कर सकते हैं जो कि प्रॉब्ली आपको इन पर्सन थोड़ा सा मुश्किल होगा. मतलब आप एग्जीबिशंस पे जाएंगे तो अपनी इस तरह की चीज़ों को आप मतलब प्रमोट कर सकते हैं. बट ऑनलाइन मतलब ऑल यू हैव टू डू इज़ जस्ट गो ऑन सोशल मीडिया एंड जस्ट क्रिएट योर प्रेजेंस, राइट? ओके. अच्छा, अगर कोई बिगनर है, लेट सपोज एक कॉलेज में एक स्टूडेंट है या फिर एक हाई स्कूल में एक स्टूडेंट है और वो फ्रीलांसिंग का अपना कैरियर स्टार्ट करना चाह रहे हैं, ठीक है, तो सबसे व्हाट इज़ द इजीएस्ट थिंग अ पर्सन कैन डू? एंड क्योंकि बहुत से लोगों को ये खदशा होता है कि जो ऑनलाइन मनी अर्निंग है वो एक स्कैम है या लोगों को पैसे नहीं मिलते, काम हो जाते, तो व्हाट विल बी द प्लेटफॉर्म्स ऑफ चॉइस और क्या काम है जो सबसे सिंपल है जिसके थ्रू एक बंदे को ब्रेक थ्रू मिल सकती है? आई गेस पहली चीज़ तो ये है कि जो भी कोई बिगिनर स्टार्ट करना चाह रहे हैं टू स्टार्ट अर्निंग ऑनलाइन, क्योंकि अर्निंग ऑनलाइन इतना लुक्रेटिव लगता है ना कि ऑनलाइन घर बैठे ऑनलाइन कमाएं, मतलब इट्स नॉट एज ईजी एज इट साउंड्स, बट स्टिल यू हैव टू स्टार्ट समवेयर. तो स्टार्ट करने के लिए पहला जो स्टेप है वो ये है कि आपको अपनी स्किल्स असेस करनी होती हैं कि आप क्या कर सकते हैं, व्हाट आर यू गुड एट, ठीक है, क्या आप डिज़ाइनिंग अच्छी कर सकते हैं, क्या आप फोटोशॉप में अच्छा काम कर सकते हैं, क्या आप प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, क्या आपको प्रोग्रामिंग आती है, क्या आप राइटिंग कर सकते हैं, राइट, अगर आप ब्लॉगिंग कर सकते हैं, अगर आपको लिखना अच्छा आता है, यू कैन बी अ राइटर. तो देर आर अ वैरायटी ऑफ स्किल्स जो कि आप कर सकते हैं. और मतलब ऑनलाइन फ्रीलांसिंग साइट्स जो हैं जैसे ओडेस्क इज़ प्रॉब्ली द बिगेस्ट वन, राइट? तो मतलब और आई गेस हम सबका थोड़ा थोड़ा एक्सपीरियंस होगा किसी ना किसी फ्रीलांसिंग साइट पे काम करने का. तो जस्ट गो देयर, टेक अ लुक के कौन कौन सी स्किल्स हैं जो कि ऑन डिमांड हैं और देखें किसी स्किल के ऊपर आप फॉल करते हैं, जस्ट क्रिएट एन अकाउंट एंड स्टार्ट गेटिंग जॉब्स. मतलब आपको कम से स्टार्ट करना पड़ेगा. मतलब आप सुनते होंगे लोग, मतलब लोग कहते हैं ना कि हाँ भाई मैं तो एक घंटे के $20 ले रहा हूँ और दिस एंड दैट. मतलब वो स्टार्टिंग रेट हमेशा कम होता है. यू क्रिएट योर वर्थ और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ऊपर आप जाते हैं. आई वुड लाइक टू शेयर एक छोटी सी स्टोरी, अगेन हम्बल ब्रैग. जहाँ पे मैं काम करता हूँ आरबी सॉर्ट में, वहाँ पे एक नया इंजीनियर हायर हुआ कोइंसिडेंटली मेरी टीम में. तो एक दिन उसने मुझे स्पाइडर मैगजीन का एक इशू ला के दिखाया. मैंने कहा वाह, मुझे नहीं पता कि तुम स्पाइडर मैगजीन पढ़ते हो. कहता है ये उस्मान जी ने साफ ही है. मैंने कहा हाँ जी मैं ही हूँ. कहता है खोलें ज़रा इसको. मैंने खोला. मैंने कहा हाँ इसमें कोई ना कोई आर्टिकल होगा मेरा. कहते हैं हाँ ये पेज नंबर 34 पे जाए. मैं गया. अच्छा वहाँ पे एक फ्रीलांसिंग का आर्टिकल था. मतलब आई डिडंट इवन रिमेंबर कि मैंने फ्रीलांसिंग पे एक आर्टिकल लिखा था. और मतलब हिज वर्ड्स नॉट माइन, उसामा अरशद नाम है बॉय का, हिज वर्ड्स के यू चेंज माय लाइफ. मैंने कहा रियली कैसे, मैंने क्या किया? कहता है कि मतलब मैं उस टाइम पे स्टडी कर रहा था और मैं स्पाइडर मैगजीन पढ़ता होता था और मतलब आई गॉट टू नो अबाउट फ्रीलांसिंग कि मैं जितना कुछ मुझे आता है मैं उससे अर्न कर सकता हूँ. और इवन इन हिज स्टूडेंट ईयर्स जब वो पढ़ रहा था, ही स्टार्टेड अर्निंग क्वाइट वेल फ्रॉम वट एवर हिज स्किल्स वर इन प्रोग्रामिंग बैक देन. सो काफ़ी मोटिवेशनल था. वाओ, दैट्स वंडरफुल. सो वाओ, यू विल बी फीलिंग आउट ऑफ दिस वर्ल्ड. इट्स अ वेरी हम्बलिंग एक्सपीरियंस दैट someone comes up to you and then tells you that they have been reading the content that you wrote. Absolutely. Matlab ek to us cheez ki khushi thi, jo actual jo pleasure hai wo ye hai ki you are actually affecting people's lives with what you're doing. Aur I'm sure ki aapke paas bhi is tarah ki kuch stories hongi regarding tech juice. Again, you have a lot more reach than I did. So अच्छा, जिस तरह आप कह रहे थे कि जब लोग फ्रीलांसिंग स्टार्ट करते हैं उनको थोड़ी सी एक्सपेक्टेशंस अपनी लो रखनी चाहिए, इन द सेंस के दे कैन नॉट चार्ज $20 पर आवर व्हेन दे आर बिगनिंग. तो आई स्टिल रिमेंबर बैक इन 2010 जब मैंने 2009-10 में जब मैंने ओडेस्क के ऊपर फ्रीलांसिंग स्टार्ट की. बाय द वे, जस्ट टू टेल यू गाइज, ओडेस्क इज़ नाउ रीब्रांडेड. इट्स कॉल्ड अपवर्क नाउ.
तो या आई वॉज इंट्रोड्यूस टू ओडेस्क बैक इन 2009 एंड 2000 आई थिंक या एंड ऑफ 2009 और मैंने सोचा कि मुझे फ्री लांसिंग करनी है और उस टाइम क्योंकि मैं सेकेंड ईयर की स्टूडेंट थी यूनिवर्सिटी के अंदर मेरे पास कोई इतनी स्ट्रॉन्ग टेक्निकल स्किल्स नहीं थी आई वॉज स्टडिंग सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग लेकिन मैंने बड़ा बेसिक एक C++ का कोर्स किया हुआ था आई मीन आई वॉज इंट्रोड्यूस टू ओडेस्क आई वॉज वेरी एक्साइटेड कि यार अब तो पैसे कमाने हैं ठीक है अब स्टूडेंट लाइफ में हमारे पास पैसे हुआ करेंगे और फिर मैं अपनी मर्ज़ी के गैजेट्स भी बाय कर सकूंगी तो मैंने प्रोफाइल बनाई और मैंने रिसर्च किया प्लेटफॉर्म को 2-3 दिन और रिसर्च करने के बाद मुझे पता चला कि जिस तरह की स्किल्स रिक्वायर्ड हैं प्लेटफॉर्म पे प्रोग्रामिंग की वो स्किल्स मेरे पास नहीं हैं तो अब मैं क्या करती आई वॉज स्टक देयर कि मेरे पास तो बिल्कुल एंट्री लेवल बिगनर की स्किल्स हैं और वहाँ पे जो प्रोजेक्ट्स हैं वो तो ऑफकोर्स कमर्शियल प्रोजेक्ट्स थे जो लोग बनवाना चाह रहे थे देन आई रियलाइज कि मुझे फ़ोटोशॉप भी यूज़ करनी आती है और मुझे थोड़ी सी लाइक आई वुड से इंटरमीडिएट लेवल की फ़ोटोशॉप की मेरे पास स्किल्स थी और वहाँ पर बहुत ज़्यादा जॉब्स थी उस टाइम पर फेसबुक की डिस्प्ले पिक्चर्स डिज़ाइन करने की फेसबुक के कवर्स डिज़ाइन करने की ट्विटर की डिस्प्ले पिक्चर्स डिज़ाइन करने की तो मैंने उस तरह के प्रोजेक्ट्स के ऊपर बिड करना शुरू कर दिया एंड इट्स वेरी इंटरेस्टिंग कि जो मुझे पहला प्रोजेक्ट मिला था वो था $2 पर आवर का एंड आई वाज सो एक्साइटेड दैट आई टोल्ड एवरीवन इन माय होम कि मुझे एक प्रोजेक्ट मिला है जो जिसके थ्रू मैं $2 घंटे में कमाऊँगी अच्छा फीडबैक मुझे पेरेंट्स की तरफ से ये मिला था कि फातिमा यू शुड फोकस ऑन योर स्टडीज़ एंड $2 इज सच अ मेजर अमाउंट इतनी छोटी सी अमाउंट के लिए घंटे मेहनत करोगी लेकिन आई वाज लाइक एक जो एक्साइटमेंट होती है ना कि यू आर डूइंग समथिंग ट्रू एंड पीपल आर विलिंग टू पे फॉर इट यस वाओ दैट एक्साइटमेंट इज़ आउट ऑफ दिस वर्ल्ड दैट फीलिंग इज़ आउट ऑफ दिस वर्ल्ड तो मैंने कहा नहीं आई कंटिन्यू विद दैट तो वो जो क्लाइंट था मैंने उनके साथ $2 पर आवर का प्रोजेक्ट किया एंड आई थिंक द क्लाइंट रियलाइज के आई एम अ क्विक पर्सन एंड आई वाज डिलीवरिंग द प्रोजेक्ट जो भी उसकी डेडलाइंस थी उसे वे अहेड ऑफ द डेडलाइंस मैं उसको डिलीवर कर रही थी प्रोजेक्ट सो इंटरेस्टिंगली हुआ ये कि मुझे और प्रोजेक्ट्स मिलने लगे और फिर जो मेरी प्रोफाइल की रेटिंग थी क्योंकि वो बहुत अच्छी थी और फीडबैक और टेस्टिमोनियल्स क्लाइंट के इतने अच्छे थे एंड थ्रू आउट दिस प्रोसेस ऑफकोर्स मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ी थी मैंने फिर और प्रोग्रामिंग के कोर्सेज लिए कि मेरी प्रोफाइल काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो गई फिर मैंने एंड्रॉयड एप्लीकेशन के ऊपर और वर्डप्रेस की वेबसाइट्स और के ऊपर भी डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स लेना शुरू कर दी सो बैक इन 2012 जब मैंने फ्री लांसिंग छोड़ी है बिकॉज आई ग्रेजुएटेड एंड आई वॉज लुकिंग फॉर अ फुल टाइम जॉब सो आई वॉज चार्जिंग dozens of time more than when I started. Wow. So, I mean, in a matter of 2 years. Aur balki us time pe financially I was very stable. I was able to pay my university fees. Main apne university ki fees khud se pay kar rahi thi. Aur mere paas jab main graduate hui, mere father ne mujhe, in fact, he came up to me and he said ki Fatima, tumhare freelancing ka career itna achha chal raha hai, to aapko ek full-time job ki zarurat hi nahi hai. तो उन्होंने कहा कि फुल टाइम आपको जॉब की ज़रूरत नहीं है फ्री लांसिंग कर रही हो कंटिन्यू विद दैट इनफैक्ट हायर मोर पीपल आस्क देम टू जॉइन योर टीम और प्रोजेक्ट्स पकड़ो बट आई जस्ट वांटेड टू गेट द लोकल वर्क एक्सपीरियंस एज वेल तो आई स्टार्टेड विद द जॉब तो आई थिंक वन ऑफ द थिंग दैट पीपल फॉरगेट इज़ दैट यू कैन नॉट अचीव ग्रेटनेस इन वन डे इन योर स्किल्स एंड इन योर फ्री लांसिंग करियर एज वेल यू विल हैव टू स्टार्ट स्मॉल Yes. एक ये दूसरी बात ये कि पेशेंस एंड परसिस्टेंस एंड नेवर कॉम्प्रोमाइज ऑन क्वालिटी जस्ट बिकॉज यू कैन नॉट सी समवन आप किसी शख्स का चेहरा नहीं देख सकते या वो आपके सर पे नहीं है या वो आपके सामने नहीं है इसका मतलब ये नहीं है कि आप करप्शन कर सकते हैं आप काम गलत कर सकते हैं आप गलत लो क्वालिटी का काम दे सकते हैं ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आप किसी भी मुल्क से हों बहुत से लोग कहते हैं कि यार सिंस यू आर फ्रॉम पाकिस्तान या पाकिस्तानी फ्रीलांसर्स को लोग इग्नोर कर देते हैं जब वो प्रोजेक्ट्स के लिए अप्लाई कर रहे थे नोबडी वांट्स टू इग्नोर समवन ये आपने हमेशा बात याद रखनी कि कोई भी आपको इग्नोर नहीं करेगा इफ़ यू आर डूइंग ग्रेट वर्क मुझे किसी से कोई काम करवाना है तो मैं क्यों एक बंदे को इग्नोर करूँगी जो अच्छा काम कर रहा है ठीक है बिल्कुल तो फिर क्या है मसला ये है कि हम लोग जब प्रोजेक्ट्स को ऊपर बिड कर रहे होते हैं तो हमने एक टेम्पलेट बनाया होता है जो हम कॉपी पेस्ट करके हर क्लाइंट को भेज रहे होते हैं सो फॉर एग्जांपल उस्मान ने एक प्रोजेक्ट लगाया हुआ है और उस्मान कह रहे हैं कि मुझे एक वेब डिज़ाइनर चाहिए और मैं उस्मान को जो प्रोजेक्ट का एक प्रपोज़ल भेजती हूँ मैं कहती हूँ कि हेलो अली आई रियली वॉन्ट टू वर्क ऑन योर प्रोजेक्ट तो उस्मान ने तो अपने हाथ खड़े कर लेने हैं ना हाथ पीछे कर लेने कि इनके साथ काम नहीं करना इनको तो मेरा नाम ही नहीं पता इन्होंने तो इतना बॉदर ही नहीं किया कि मेरा नाम ठीक से लिख पाते मैं उस्मान हो रही मुझे अली कह रहे हैं तो वाई वुड अ पर्सन विल वर्क विद यू तो आई थिंक ये जो इस तरह की बेसिक चीज़ें हैं ना बेसिक लाइफ स्किल्स जो हैं अपने आप को सेल करना अच्छे तरीके से प्रेजेंट करना
बिल्कुल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. अच्छा, मैं डिसिप्लिन की बात करूँगी उस्मान. मैं ऑनेस्टली आपको बताती हूँ, जब मैं फ्री लांसिंग कर रही थी, आई गेंड 15 kgs when I was doing freelancing during my university time. और मज़े की बात यह है, जब मैं यूनिवर्सिटी में थी, मेरा निक नेम था हैंगर. तो यूनिवर्सिटी में सब लोग मुझे कहते थे हैंगर, के जो हैंगर है उसमें कपड़े लटके हुए हैं. आई वॉज सो थिन एंड आई वॉज सो लाइक वीक. और फिर मैंने फ्री लांसिंग स्टार्ट की और फिर हुआ ये कि मैं यूनिवर्सिटी जाती ही नहीं थी. Wow. मैंने यूनिवर्सिटी जाना छोड़ दिया और मैं सोती रहती थी और मैं रात को उठती थी, क्योंकि क्लाइंट्स US में थे और मैं उस टाइम बैठ के काम करती थी. पैसे ढेर सारे आ गए थे, तो जंक फूड खाना और इधर उधर पैसे खर्चने. और आई थिंक उसकी वजह से भी आई वेंट इन टू दैट फेज़ कि आई वॉज़ एक्सट्रीमली अनहैप्पी. आई वॉज़ अर्निंग मनी, आई हैड क्लाइंट्स, बट आई वॉज़ नॉट पर्सनली सेटिस्फाइड. तो हाउ डू यू टैकल इट व्हेन यू आर वर्किंग फ्रॉम होम? You are earning good money, but you are compromising on your health, on your friendships, on your family, and all that stuff. Right. So I think जो लोग सुन रहे हैं, I think take note. सबसे पहला काम जो आपकी earning है, get a gym membership. True. And, I think मेरे केस में ये था कि I was studying something else. तो मतलब again मेरा eventually goal यही था. और उस time again वो जो एक family perception होती है कि असल जो job है वो वही होती है जो आप office में जाके करते हो. So I continued with my studies. और to be honest, मेरी पहली job की जो salary थी, I was मतलब जब मैंने start की तो I was earning more online than from my first मतलब office job. Wow. तो उसके अंदर मुझे वैल्यू नहीं नज़र आई, बट स्टिल आई ऑप्टेड फॉर ऑफिस वर्क. बट अगेन कहने का मतलब ये है कि और आपने जो एक बात की थी कि इसके अंदर, इस चीज़ के अंदर टाइम लगता है, सो आई टोटली एग्री विद दैट कि लोग इंस्पिरेशन लेते हैं उन लोगों को जिन्होंने 4-5 साल गुजार दिए होते हैं फ्रीलांसिंग करते हुए, और वो कहते हैं कि वो देखो वो बंदा ऑनलाइन डिज़ाइनिंग कर करके ना इतना कमा रहा है, तो मैं भी स्टार्ट करूँगा. और वो स्टार्ट करते हैं और आई गेस उनको अर्निंग उतनी नहीं मिलती है, उनको क्लाइंट्स इतने नहीं मिलते, ऑब्वियसली क्वालिटी ऑफ वर्क आहिस्ता आहिस्ता ऊपर जाती है, तो वो डिसअपॉइंट हो जाते हैं. आई एम नॉट श्योर कि कितने लोग होंगे ऐसे जिन्होंने जस्ट गिव अप कर दिया होगा सिर्फ इस वजह से कि उनको उतनी अर्निंग नहीं मिली, या जिस एक्सपेक्टेशन के साथ उन्होंने स्टार्ट किया था वो एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं हुई. सो आई गेस कि वो कंपैरिजन जो है ना वो थोड़ा सा रियलिस्टिक होना चाहिए. जब आप किसी को देखें एज एन इंस्पिरेशन कि ये बंदा ऑनलाइन काम कर रहा है या ये बंदा फ्रीलांसिंग कर रहा है, ऑल्सो टेक अ लुक कि वो कितने अरसे से वो बंदा वो कर रहा है और क्या क्या स्ट्रगल्स उसने फेस किए हैं. तो आपने भी वो सारी स्ट्रगल्स फेस करनी होंगी, और उसके अंदर से एक स्ट्रगल जिसका आपने मुझे बताया है वो है अपनी सैनिटी को बरकरार रखना. तो वो बहुत इम्पॉर्टेंट है. आई रिमेंबर के देर वर टाइम्स के मैं यूनिवर्सिटी जाते हुए लेट हो जाता था क्योंकि मैं पूरी रात बैठ के आर्टिकल्स लिख रहा होता था. क्योंकि वो जो राइटिंग वाला जो क्रिएटिव माइंड है वो रात के टाइम एक्टिव होता है. तो या मतलब इट डज़ अफेक्ट. इसका ये मतलब नहीं है कि आप बाकी चीज़ें छोड़ दें, लेकिन उसको थोड़ा सा मैनेज करना ज़रूरी है. इवेंचुअली ऐसा टाइम आएगा जब आप सारा टाइम घर बैठ के कर सकेंगे काम. और आई नो आई हैव सेवरल फ्रेंड्स, यू ऑल्सो नो सेवरल पीपल जो कि घर बैठ के ना सिर्फ फ्रीलांसिंग कर रहे हैं बल्कि पूरे पूरे बिजनेसेस चला रहे हैं, अपनी पूरी पूरी कंपनीज चला रहे हैं. राइट. सो इट्स टोटली फाइन कि अगर आप घर से काम कर रहे हैं, लेकिन उसके अंदर अपनी हेल्थ का और बाकी सारे मैटर्स का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है. US बेस्ड क्लाइंट्स के साथ जिस तरह फातिमा आप काम कर रही थी, तो उसके अंदर आपकी जो डेली रूटीन है वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट होती है. लोग रात के टाइम काम करते हैं और दिन के टाइम सोते हैं. सो आई गेस दैट्स नॉट really human, मतलब एटलीस्ट हमारे यहाँ पे रहते हुए. तो थोड़ा सा उसको मेंटेन रखना थोड़ा सा ज़रूरी है. इट डिपेंड्स फ्रॉम केस टू केस के हर बंदा कैसे उसको मैनेज कर सकता है. अच्छा, एक और जो चीज़ बहुत ही मिसकंसेप्शन है हमारे माशरे में, वो ये है कि फ्री लांसिंग के अंदर अगर आपका कोई एक्सपीरियंस है तो वो एक्सपीरियंस कंसिडर नहीं किया जाता जॉब मार्केट के अंदर. या फिर अगर आप फ्री लांसिंग कर रहे हैं तो सोसाइटी में आपके पेरेंट्स शायद आपको कभी सीरियसली ले लें, लेकिन आपके जो रिश्तेदार हैं वो आपको छोड़ते नहीं हैं. क्या कर रहा है आपका बेटा या क्या कर रही है आपकी बेटी? मेरा ख्याल है लड़कों के ऊपर ज़्यादा प्रेशर होता है. लड़कियों के ऊपर तो ठीक होता है कि यार घर बैठी है बाहर नहीं निकले. लड़कों के ऊपर आपका बेटा क्या कर रहा है? ऑफिस ही नहीं जाता है, इसको ऑफिस भेजें, इसको कोई असल नौकरी पे लगाएं, रियल जॉब के ऊपर लगाएं, ये क्या घर बैठा हुआ है? तो एक ये बड़ी ये बात है कि आप पे इस तरह का बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है
कि यू हैव टू प्रूव योर सेल्फ टू योर फैमिली एंड अनफॉर्चुनेटली टू द अदर फैमिली एज़ वेल, या टू योर रिलेटिव्स एज़ वेल. और उनकी यानी दे आर प्रॉब्ली दे आर कॉन्स्टेंटली लुकिंग आउट फॉर वेज टू लाइक क्रश योर सोल एंड टेल यू कि फ्रीलांसिंग इज़ नॉट द रियल जॉब. यस, सो आई गेस मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं जो कि मतलब दे गॉट रियल ऑफिस जॉब्स ओनली सो दैट दे कुड गेट मैरिड और फिर उन्होंने वापस अपना फ्रीलांसिंग वाला काम स्टार्ट कर दिया. सो इट डज हैपन, लेकिन ऐसा ऐसा आई थिंक वो परसेप्शन चेंज हो रही है जैसे जैसे फ्रीलांसिंग एक कॉमन वर्ड बनता जा रहा है और वर्किंग फ्रॉम होम एक एक्सेप्टेबल चीज़ बनती जा रही है. तो आई गेस के आने वाले दिनों में फ्रीलांसिंग या वर्किंग फ्रॉम होम शुड बी कंसिडर्ड ऑलमोस्ट इक्वल इफ नॉट a better alternative to office based jobs. acha mujhe bhi yahi lagta hai, balki mujhe lagta kya hai, it is going to happen. Main abhi recently ek McKinsey ki report padhi thi aur usme mention yahi kiya gaya tha ki 40% log jo workforce ke andar 40% log jo independent work kar rahe hain ya jo freelancing kar rahe hain, they are more satisfied with their jobs. To future ke andar in the next 2 to 3 years pakistan mein I don't know ye phenomena kab like zyada prevalent hoga, lekin internationally yahi hai ki a lot of people are working independently. Ek to a lot of people will be working independently in future, lekin ye bhi hoga ki log shayad independently kaam to kar rahe hain lekin wo gharon se nahi kar rahe. इंडिपेंडेंटली काम करने का या फ्रीलांसिंग करने का मतलब या मकसद ये नहीं है कि सिर्फ आपने घर बैठे काम करना है. अगर आपको लग रहा है कि आपकी लाइफ में वो जो डिसिप्लिन है आप जो चाह रहे हैं या आप अपनी हेल्थ को कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, तो अपनी आपको लाइफ को डिसिप्लिन करने के लिए आप एक कोवर्किंग स्पेस में जा सकते हैं. और यहाँ पर जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं लाहौर की बात करूँ तो यहाँ पर एक टिपिकल कोवर्किंग स्पेस जो एंट्री लेवल फ्रीलांसर्स के लिए बड़ी अच्छी होगी वो चार्ज कर रही है 5,000 से 8,000 रुपया. तो इट्स नॉट अ बैड इन्वेस्टमेंट. क्यों? क्योंकि आप एक कोवर्किंग स्पेस के ऊपर जा रहे हैं, एक कोवर्किंग स्पेस में जा रहे हैं, आप 8,000 रुपया पे करें, लेकिन आपकी लाइफ में बड़ा डिसिप्लिन आ गया और फिर आप एक ऐसी कम्युनिटी में हैं, यू हैव सराउंडेड योर सेल्फ विद द काइंड ऑफ पीपल हु आर डूइंग द सेम थिंग. और फिर उससे ये होता है कि यू फील डाइवर्सिटी इन द काइंड ऑफ प्रोजेक्ट्स डैट यू कैन अप्लाई टू. एंड लेट मी टेल यू हाउ. आप फॉर एग्ज़ाम्पल एक कोवर्किंग स्पेस में आप काम कर रहे हैं, आपके साथ आप प्रोग्रामिंग के ऊपर जॉब कर रहे हैं, लेकिन आपके साथ जो बंदा बैठा हुआ है वो डिज़ाइनिंग में काम कर रहे हैं या फिर वो यूआई यूएक्स के एक्सपर्ट हैं. तो फिर अब आप नेक्स्ट टाइम ऐसे प्रोजेक्ट को बिड कर सकते हैं जिसमें यूआई यूएक्स की भी रिक्वायरमेंट है डेवलपमेंट के साथ साथ. सो दिस मीन्स यू कैन टारगेट अ लॉट मोर बिगर मार्केट. और इसके आपके लिए भी फ़ायदा है, इससे बहुत सी कोलैबोरेशन हो सकती हैं, बहुत सी नई पार्टनरशिप डेवलप हो सकती हैं. एंड आई नो अ लॉट ऑफ पीपल हु वर वर्किंग आउट ऑफ को वर्किंग स्पेसेस एंड दे फाउंड देयर को फाउंडर्स और वेंचर पार्टनर्स टू दीज वर्क प्लेसेज. नॉट ओनली दैट बट दे ऑल्सो डिवेलप लाइफ लॉन्ग फ्रेंडशिप्स एज वेल. आई मीन इफ यू टॉक अबाउट आवर सेल्फ उस्मान, आई मीन वी स्टार्टेड वर्किंग टुगेदर बिकॉज यू वर फ्रीलांसिंग. आप फ्रीलांसिंग कर रहे थे डॉन की स्पाइडर मैगजीन के लिए. यस, और आई वॉज एक्चुअली लुकिंग फॉर समवन जो बहुत मैच्योर राइटिंग कर रहे हैं बिल्कुल आपकी तरह. और फिर वी स्टार्टेड वर्किंग टुगेदर और जो हमारी फ्रेंडशिप है, हमारी फ्रेंडशिप तब से ही स्टार्ट हुई है. एंड आई थिंक 4 से 5 साल हो गए हैं कि वी नो ईच अदर एंड वी रिस्पेक्ट ईच अदर फॉर द काइंड ऑफ वर्क वी आर डूइंग और वी स्टिल स्टे कनेक्टेड एज वेल. ट्रू. और आई गेस के फ्रीलांसिंग कम्युनिटी ऐसे ही आपस में मिलती है और एक दूसरे को लोग जानते हैं. और जो कोवर्किंग स्पेसेस वाली बात की आपने, दैट इज़ स्पॉट ऑन, क्योंकि जो एक ऑफिस स्पेस में काम करने के जो बेनिफिट्स हैं ना, वो आपको उस कोवर्किंग स्पेस से मिलते हैं. बट देन अगेन, नॉट हैविंग द बर्डन कि आपने डेली वहाँ पर जाके काम करना है. अगर आपका नहीं दिल कर रहा तो आप अपने घर से मतलब फ्रॉम द कम्फर्ट ऑफ योर होम आप करें, लेकिन co-working spaces are a good thing. Or I think tech juice ki jo initial days the, those were also in a co-working space, right? Yes, that is true. Aur usse bada fayda hua kyunki hum co-working space se kaam kar rahe the and we were at a place jahan pe aur bahut se freelancers the, to kaafi mujhe support as an individual mili and people were very kind enough. They wanted to help me out without any expecting anything in return. सो एक जो चीज़ मैंने ये टेक जो स्टार्ट करने के बाद लर्न की है या फिर मैंने कोवर्किंग स्पेसेस में काम करने के बाद लर्न की है कि यू शुड बी आउट देयर टू हेल्प पीपल एंड डोंट एक्सपेक्ट. अपनी एक्सपेक्टेशंस लोगों से कम रखें, लेकिन ट्राई टू हेल्प पीपल एज मच एज़ यू कैन बिकॉज इट कम्स बैक टू यू. जैसे टेक जूस की थ्रू आउट द जर्नी बहुत से लोग आए हैं, उन लोगों ने ऐसे हेल्प किया है, यू कांट इवन एक्सपेक्ट कि व्हाई दे आर डूइंग दिस, व्हाई दे आर ट्राइंग टू हेल्प यू आउट.
बट इट ऑल टर्नड आउट वेरी हेल्पफुल. एंड देन इससे हुआ ये है कि आई मीन कई मरतबा ऐसे हुआ है कि आई हैव ट्राई टू रीपे पीपल थ्रू समथिंग एंड दे हैव सेड नो फातिमा वी आर हेल्पिंग यू आउट एंड वी एक्सपेक्ट कि इन फ्यूचर नाउ यू आर एट अ प्लेस इफ़ समवन कम्स टू यू और उनको आपकी मदद की ज़रूरत है तो आप ये पास ऑन करेंगी और आप उन लोगों की मदद भी करेंगी. अच्छा उस्मान, आप ये बड़ी आपने इंटरेस्टिंग बात की कि अगर आप को वर्किंग प्लेस के ऊपर काम कर रहे हैं तो एक फुल टाइम जॉब वाला एक्सपीरियंस भी आपके पास हो जाता है. अच्छा, यहाँ पे कुछ टिपिकल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, क्योंकि मेरा सॉफ्टवेयर का बैकग्राउंड है तो मैं सॉफ्टवेयर हाउस की बात करूँगी. अच्छा, ये जो सॉफ्टवेयर हाउसेज हैं, कई सॉफ्टवेयर हाउसेज दे डोंट रिकग्नाइज योर एक्सपीरियंस. फॉर एग्जाम्पल, आप 5 साल से फ्री लांसिंग कर रहे हैं और आपको लग रहा है कि प्रॉब्ली यू हैव बर्न आउट, या आपके जो भी लाइफ में रीजन्स हैं, या आप ये चाह रहे हैं कि आप अपनी अब एक लोकल जॉब की तरफ आप निकलें, तो ये सॉफ्टवेयर हाउसेज रिकग्नाइज नहीं करते. आप इनके पास जाते हैं, आप इनको बताते हैं 5 साल का आपका एक्सपीरियंस है फ्री लांसिंग का, एंड दे टेल यू कि फ्री लांसिंग का एक्सपीरियंस कॉर्पोरेट जॉब वाला एक्सपीरियंस नहीं होता. सो वी कैन नॉट मेजर डैट. अगर आपने कोई फुल टाइम कहीं जॉब की है तो हम उसको कंसिडर करेंगे. वट टू डू अगेन, ये कैंडिडेट की एबिलिटी पे भी डिपेंड करता है कि वो अपने आप को किस तरह प्रेजेंट करता है. लाइक अगर आपने फ्रीलांस काम किया है, इफ़ यू आर मतलब इंटरव्यूइंग फॉर अ प्रोग्रामिंग बेस्ड पोजिशन, तो आप कैसे अपने प्रोजेक्ट्स को प्रेजेंट करते हैं. आप सिर्फ ये ना कहें कि मैंने फ्रीलांस वर्क किया, आप अपने प्रोजेक्ट्स दिखाएं. मतलब इफ़ योर फ्रीलांस क्लाइंट अलाउज के आप अपने प्रोजेक्ट्स दिखा सकें जो आपने उनके साथ किए हैं, तो आप जब इंटरव्यू देने चाहें तो आप अपने प्रोजेक्ट्स दिखाएं कि मैंने इन चीज़ों के ऊपर काम किया. दैट शुड काउंट आइडियली. बाकी जहाँ तक सॉफ्टवेयर कंपनीज का ताल्लुक है, मेरा बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है. आई हैव बीन टू टू ओनली, और अलग शुक्र है कि द टू कंपनीज विच आई हैव वर्क विद सो फार both have recognized ke freelancing is fine, or freelancing probably as an experience bhi unke liye count karta hai, aur even wo aapko allow bhi karte hain. usually companies allow nahi karti hain apne employees ko ke wo freelancing kar saken, but in both of the companies that I've experienced, to matlab they were fine with the fact ki agar main off hours mein, yani ke company hours mein nahi balki ghar jaake agar main freelancing kar raha hu, और अगर मैं अपने प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम कर रहा हूँ, डिफरेंट और क्लाइंट्स के साथ काम कर रहा हूँ, और उसके अंदर वो मेरे ऑफिस जॉब को अगर अफेक्ट नहीं कर रहा, तो दैट इज़ टोटली एक्सेप्टेबल. एंड दैट्स अ रियली गुड मूव फ्रॉम यू नो प्रोग्रेसिव कंपनीज लाइक दिस. और आई गेस के हम ये प्रमोट करना चाहेंगे, हम ये सजेस्ट करेंगे सारी कंपनीज़ को कि उनको इतना अकोमोडेटिंग होना चाहिए लोगों को कि वो अपने फ्री टाइम में इस तरह की अपनी पसंद की चीज़ों के ऊपर काम कर सकें. और इवन उनको ग्रो करने के लिए उनको अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करनी चाहिए. अच्छा, जिस तरह हम ये फ्रीलांसिंग के ऊपर बात करें, कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ हैं ऑनलाइन अवेलेबल लोगों के लिए अगर वो फ्रीलांसिंग करना चाह रहे हैं? ठीक है, सो आई गेस कि जो भी आपकी स्किल्स हैं, आप उनको किसी ना किसी तरीके से ऑनलाइन इन फ्रीलांसिंग साइट्स के ऊपर आप यूज़ कर सकते हैं. लाइक अपवर्क एक बहुत कॉमन एग्जांपल है जहाँ पे आप जाके देख सकते हैं कि कौन कौन सी स्किल्स हैं जो कि आपको जिनके अंदर आपकी प्रोफिशंसी है और आप उनको कैसे यूज़ कर सकते हैं. लेकिन उसके अलावा भी कई लोग हैं जो कि डिफरेंट और किस्म के यूनिक किस्म के काम कर रहे हैं. लाइक ऑनलाइन थेरेपिस्ट आपको मिल जाते हैं आजकल. ठीक है, तो आप मतलब देयर इज़ नो लिमिट कि आप क्या चीज़ ऑनलाइन सेल कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते. अगर आपकी कोई स्किल है जिसको आप कहीं पर यूटिलाइज़ कर सकते हैं, आपको कोई जॉब ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑनलाइन जाएँ इन फ्रीलांसिंग साइट्स के ऊपर, जस्ट जाके अपनी स्किल को सेल करें. दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग. इससे मुझे याद आया कि टेक जूस के ऊपर भी हमने बहुत से सक्सेसफुल फ्रीलांसर्स को कवर किया है. फॉर एग्ज़ाम्पल, बड़ी अनयूजुअल एक स्टोरी थी. एक स्टूडेंट थे MBBS के किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज में, और वो ट्रांसलेशन की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे थे फ्रीलांसर प्लेटफॉर्म के थ्रू, एंड ही अर्न्ड अ लॉट ऑफ मनी थ्रू दैट एज वेल. आई रियली एक्चुअली आई डोंट लाइक रेविंग अबाउट मनी एंड टॉकिंग अबाउट मनी, बट ही मेंशन दैट ही मेड ऑलमोस्ट $1 million थ्रू दैट ट्रांसलेशन सर्विसेज ऑन फ्रीलांसर प्लेटफॉर्म. या फिर इसके अलावा मैं डिज़ाइनर को जानती हूँ जो कि $20,000 to $25,000 का बिजनेस कर रहे हैं फाइवर के प्लेटफॉर्म के थ्रू, एंड दे हैव क्लाइंट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड एज वेल. इसी तरीके से मुझे याद आता है कि पटारी एक म्यूज़िकल प्लेटफॉर्म है, और बड़ा ये एक अनयूजल है कि इफ़ यू आर एन आर्टिस्ट एंड इफ़ यू आर प्रोड्यूसिंग म्यूज़िक और मे बी पॉडकास्ट एज वेल, तो आप ये अपना काम जो है इन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर पब्लिश कर सकते हैं, एंड दे पे यू सम रॉयल्टी फी एज़ वेल. मुझे याद है कि पटारी के साथ जो आर्टिस्ट एसोसिएटेड थे, उन्होंने कई मरतबा पिक्चर्स शेयर की थी कि उनको जो काम की पेमेंट्स रिसीव हुई हैं.
तो आई मीन देयर आर एंडलेस अपॉर्चुनिटीज़ आउट देयर. आप जिस तरह उस्मान कह रहे हैं कि थेरेपी के लिए भी अपॉर्चुनिटीज, जिस तरह उस्मान ने बड़ी इंटरेस्टिंग आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है उस्मान के, जैसे एक साइकोलॉजिस्ट हैं वो भी एक ऑनलाइन रिमोटली थेरेपी प्रोवाइड कर सकते हैं, बल्कि पाकिस्तान में भी है. मैं बहुत से साइकोलॉजिस्ट को जानती हूँ जो स्काइप के थ्रू अवेलेबल हैं थेरेपी के लिए. तो आप इंटरनेशनल, अपने जो क्लाइंट्स हैं इस तरह के बहुत से प्लेटफॉर्म हैं, आप इंटरनेशनली एंड रिमोटली भी थेरेपी प्रोवाइड कर सकते हैं. उस्मान बात कर रहे थे कि अगर आपका बेकिंग का बिज़नेस है या आपको ट्रेडिशनल आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स का शौक है, तो अब तो ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं दराज वगैरह, वहाँ पे भी यू कैन रजिस्टर योर सेल्फ एज अ वेंडर, एज अ सेलर, और आप अपनी जो भी आपकी प्रोडक्शंस हैं, जो भी आपका क्रिएटिविटी, आप उस चीज़ को सेल कर सकते हैं. तो दैट्स रियली वेरी वंडरफुल कि आजकल टेक्नोलॉजी के दौर में एक बड़ी ईज़ आ गई है कि ना तो हमें किसी के पीछे आगे पीछे जाना पड़ेगा. सब कुछ ये जो पेमेंट्स हैं, जो सैलरी है, ये सारा कुछ ऑटोमेटेड होता है और एट द एंड ऑफ द मंथ आपको जो भी आपकी कैलकुलेटेड सैलरी होती है वो आपके पास पहुंच जाती है. बिल्कुल. और अगर आप खुद भी करना चाहें तो मतलब इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ सेटिंग अप योर फेसबुक पेज या इंस्टाग्राम पेज, और उसके बाद आपने उसको थोड़ा सा मार्केट करना है. फेसबुक के ऊपर आप एड्स लगा के मार्केट कर सकते हैं, या जस्ट अपने फ्रेंड्स को कह दें कि स्प्रेड द वर्ड. सो अक्सर लोग करते हैं. या सो उस्मान, व्हाट वुड बी योर एडवाइस for someone who wants to start freelancing, what are the things that they should keep in mind? I guess ke pehli cheez ye ki zyada aap end result mein aap paison ko mind mein na rakhein ki ha maine itna earn karna hai. Earning ho jati hai. Focus on value addition, focus on your work. Focus pehla ye kare ki aapne quality ka kaam karna hai aur paise aa jayenge. अगर आप बहुत फोकस इस चीज़ पे रखेंगे कि हाँ नहीं, उतनी अर्निंग नहीं आ रही जितना मैं चाह रहा था, मेरे टारगेट्स वो अचीव नहीं हो रहे, मॉनेटरी टारगेट्स नहीं अचीव हो रहे, सो फिर वो काम नहीं करेगा. तो पहली चीज़ जहाँ तक मेरा ख्याल है वो ये कि आप मॉनेटरी बेनिफिट्स को कम से कम वैल्यू दें, एटलीस्ट जब आप स्टार्ट कर रहे हैं. उसके बाद जाके देयर कम्स अ टाइम जब आपको अपना रेट सेट करना पड़ता है, लेकिन स्टार्ट में जस्ट फोकस ऑन प्रोवाइडिंग गुड वैल्यू जो भी आप कर रहे हैं, चाहे आप राइटिंग कर रहे हैं, चाहे आप प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, जस्ट फोकस ऑन क्रिएटिंग गुड स्टफ़. आई थिंक मैंने जब स्टार्ट किया था, मैंने जब अपना पहला आर्टिकल लिख के भेजा था स्पाइडर मैगजीन में, मुझे पता भी नहीं था कि मुझे उसकी पेमेंट मिलेगी. और वो जब मुझे ईमेल आई तो मतलब आई वाज लाइक अच्छा इसका चेक भी आएगा, वो नाइस, सो दिस इज़ समथिंग इंटरेस्टिंग. तो आई नेवर न्यू बैक देन के लोग, अच्छा ये जो लोग लिखते हैं ये, अच्छा इनको पेमेंट भी मिलती होगी, वेरी नाइस. सो अगेन और कई साल, मतलब एटलीस्ट कम से कम 2 साल मैंने बिल्कुल इस चीज़ की फिक्र नहीं की कि अर्निंग करनी है या मतलब चेक्स आ रहे हैं, पैसे आ रहे हैं, दैट्स टोटली फाइन, दैट्स जस्ट अ काइंड ऑफ अ बाय प्रोडक्ट और समथिंग. एक्चुअली मेरा फोकस ये था कि मैंने अपनी इस राइटिंग की स्किल को, जो कि अगेन मैंने डिस्कवर की है कि आई पजेस, मैंने उसको शार्प करना है. और आई थिंक के that seems to be a good enough roadmap for every freelancer out there. ke aap jab start karein freelancing to apna jo hunar hai usko sharp karein aur uske baad phir uske upar earning ke upar zyada focus karein. Bilkul I agree ke sabr aur mustaqil mizaji jo hai wo bahut important hai. Yes. Aapke is career mein agar aap mere se poochein to main, mujhe ye lagta hai ke ek aap Pakistan mein ek local job kar rahe hain और फिर आप फ्रीलांसिंग कर रहे हैं, आपको बड़ा एक कैच है. आप बहुत पैसे, कई गुना पैसे कमा सकते हैं उसी जॉब के लिए जो आप एक लोकल क्लाइंट के लिए करेंगे. और फिर अगर आप एक इंटरनेशनल क्लाइंट के लिए करेंगे, आपको कन्वर्जन तो पता ही है, डॉलर की कन्वर्जन रेट पाकिस्तान में क्या चल रहा है. तो अगर आप थोड़े से सब्र के साथ काम करें और मुस्तकिल मिजाजी के साथ और अपने, जिस तरह उस्मान ने कहा कि हुनर के ऊपर फोकस रखें, तो आई थिंक यू कैन मेक अ लॉट ऑफ डिफरेंस इन योर लाइफ, in life of people around you, and then of course the clients you are going to work with. Absolutely. Okay guys, so ye thi hamari pehli episode Tech Juice ki podcast ki. As you know, hum logo ne abhi decide nahi kiya ki is podcast ka naam kya hoga. We want to listen to your thoughts maybe. Aap kya suggest karte hain is podcast ka kya naam hona chahiye? Aur dusri baat ye ki since ye podcast, ye recording sirf aapke liye ho rahi hai, तो हमें आपका फीडबैक ज़रूर चाहिए. आप बताएं आप क्या सुनना चाह रहे हैं, आप बताएं हम किस टॉपिक के ऊपर गुफ्तगू करें, और क्या चीज़ें आपको पसंद हैं और क्या चीज़ें नापसंद हैं. विल सी यू वेरी सून, एंड थैंक यू सो मच उस्मान फॉर टेकिंग आउट टाइम एंड बीइंग वेरी पेशेंट विद ऑल द टेक्निकल ग्लिचेस.
यू आर वेलकम फातिमा, थैंक्स फॉर हैविंग मी. और आई होप कि आपकी ये पॉडकास्ट, जिसका भी नाम डिसाइड नहीं हुआ, इट गोज अ लॉन्ग वे. ओके गाइस, सी या एंड होपफुली विल सी यू इन अ वीक्स टाइम. बाय बाय.